मेरे भाई को छोड़ दे, वरना तुझे कहीं का नहीं छोड़ूंगा। आप बुजुर्ग हैं, आप अंदर चलिए। क्या रे बाबा है तुम्हारे लिए? चाचा, ये सवेरे सवेरे क्या मेरे को यही देखने का है क्या? शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया मुन्ना। मजा आया, और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूं।